उन लोगों के लिए जो लोग कहते हैं मेरा बजट कम है उसके लिए, तो यहाँ पे आपको मिलता है आईफोन 15, ठीक है जी। क्या मिलता है? आईफोन 15। और ये जो फ़ोन आपको मिलता है, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले ये आपको फ़ोन मिलेगा सेटिंग जनरल अबाउट, ये आपको मिलता है आईफोन 15 128, और इसके साथ साथ आपको मिलती है इसकी बैटरी। तो जो बैटरी आपको मिलती है इसकी 98% आपको इसकी बैटरी मिलती है। इसकी वारंटी मिलती है आपको, इसकी वारंटी आपको मिलती है अगस्त 2024 तक की 98% बैटरी के साथ ये अवेलेबल है। और अगर आपको लगता चाहिए प्लीज़ कॉल कीजिए, मैसेज कीजिए, यूट्यूब पे जाके सर्च कीजिए हैप्पी कस्टमर, इंस्टाग्राम पे घनश्याम मोबाइल और फेसबुक पे घनश्याम कुमार गन्नू। थैंक यू गाइस, थैंक यू सो मच।